हम क्या करेंगे, शिमला मिर्च को ऐसे गोल गोल काट लेंगे। इस तरह से हम शिमला मिर्च काट लेंगे। एक कटोरी में ऐसे 2 अंडे फोड़ लेंगे। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे, इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया। ऐसे पैन या तवे में आप तेल गरम करेंगे। उसके बाद जो हमने शिमला मिर्च की स्लाइसेस काटी थी उसे रखेंगे, पलट लेंगे। अब इसके अंदर हम फिल करेंगे हमारे अंडे का बैटर। हमारे शिमला मिर्च वाले अंडे बनके रेडी हैं। तो इन्हें बनाएं, खाएं और एंजॉय इट।